Again, I welcome you, my dear friend, with me in the just field of homeopathy. आइए मैं आपका फिर से स्वागत करता हूँ होम्योपैथी की दुनिया में मेरे साथ। एक बायो कम्बिनेशन का दवाई हमारे हाथ में जिसका नंबर है 6। अब 6 करता क्या है, एक सवाल पूछ सकते हैं। 6 आपके किसी भी तरह की खांसी को भगा देता है। आप प्रयोग करके तो देखिए। छोटे बच्चे हैं, एकदम छोटे तो 1 टेबलेट दिन में 4 बार, बड़े हैं तो 2 टेबलेट दिन में 4 बार, और हमारे आपके जैसे लोग हैं या जवान है तो 4 टेबलेट दिन में 4 बार। ज़्यादा नहीं, 2-3 दिन लेकर के देखिए, आपकी खांसी बढ़ेगी, जो कफ निकलेगा, कफ सब निकाल देगा। निकालने के बाद आपकी खांसी चली जाएगी। अस्वस्थ रहिए, यह भरोसे की दवाई। दिस मच, थैंक यू वेरी मच।